यहाँ पर ये थार केवल इतने से चट्टान को पार करने में ही फंस गई, जिसे देखकर लोग महिंद्रा थार को लोहे का डब्बा और बेकार गाड़ी बोलने लगते हैं और कहते हैं इससे अच्छी तो महिंद्रा स्कॉर्पियो है। तो चलो दोस्तों, आज हम महिंद्रा थार और स्कॉर्पियो के बीच में ऑफ रोडिंग टेस्ट करा ही देते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले थार लवर्स इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले बारी आती है स्कॉर्पियो की। और अब बारी आती है थार की। तो दोस्तों, अब आप नीचे कमेंट्स में बताओ कि असली विनर कौन।